अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप लोग। आज आपको टाइलोफर्सन के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप लोगों ने भी परिंदे वगैरह रखे हुए हैं, तोते, कबूतर, मुर्गियां, कुछ भी रखा हुआ है, तो टाइलोफर्सन आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज्यादा बीमारियों के साथ बहुत अच्छे तरीके से फाइट करता है और ये बहुत सी बीमारियों से आपके परिंदों को बचाता है। टाइलोफर्सन जो है ना दोस्तों, ये एक एंटीबायोटिक है और बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। इससे अच्छा एंटीबायोटिक मैंने आज तक जो है ना कभी भी नहीं देखा। और दूसरे नंबर पर ये कि ये सस्ता बहुत है। ये देखें, 127 रुपए इसकी कीमत बता रहे हैं, लेकिन वेटरनरी स्टोर से आपको तकरीबन 100-110 तक ये मिल जाएगा। और साइमंस कंपनी का ये पाउडर है, पाकिस्तान की लोकल कंपनी है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। अगर आपके परिंदे दोस्तों मौसम की तब्दीली की वजह से, सर्दी गर्मी की वजह से ढीले हो रहे हैं, तो सबसे बेस्ट जो एंटीबायोटिक है ना, वो आपके परिंदों के लिए टाइलोफर्सन ही है। अगर आपके परिंदे स्ट्रेस में है तब भी आप इसे दे सकते हैं, और अगर आप अपने परिंदों की अच्छी सेहत चाहते हैं तो तब भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर आपके परिंदे को CRD है, क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज होती है एक, अगर उसमें से गुजर रहा है तो तब भी आप अपने परिंदे को ये इस्तेमाल करवा सकते हैं। और अगर आपके परिंदों को कोई और बीमारी है, यानी मुंह, आंख और नाक की सोजिश वगैरह है, तो तब भी आप इसे इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो इसी वीडियो के अंदर मैं आपको इसका तरीका इस्तेमाल भी बता दूंगा, लेकिन उससे पहले 2-4 चीजें और इसके बारे में मैं आपको बता दूं। आपके परिंदे को किसी भी किस्म की बीमारी है जिसका आपको पता नहीं चल रहा, तो ये देखिए, इसके ऊपर इंग्लिश में काफी ज्यादा बीमारियां लिखी हुई हैं जिनका ये इलाज करता है। यानी अगर आपको नहीं भी पता ना कि आपके परिंदे को क्या बीमारी है, तब भी आप टाइलोफर्सन इस्तेमाल करवा सकते हैं। और दोस्तों इसमें सबसे मजे की चीज ये है कि आप इसे पानी में भी मिक्स करके दे सकते हैं और इनकी फीड में भी मिक्स कर सकते हैं। तो 2 तरीके होते हैं। अगर एक तो आपने अपने परिंदे की बीमारी से हिफाजत करनी हो, यानी बचाव करना हो, तो उसके लिए इस्तेमाल करवा सकते हैं। और दूसरा, अगर आपका परिंदा बीमार है तो तब भी आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। दोनों तरीके आपको इसी वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। टाइलोफर्सन एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसका तरीका इस्तेमाल बता देता हूँ। तो दोस्तों आपने सबसे पहले एक साफ सा बर्तन लेना है, और अगर आपका परिंदा बीमार है तो आपने इस पाउडर का 4 ग्राम लेकर 1 लीटर पानी के अंदर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और दूसरा, अगर आप अपने परिंदों को हिफाजती तदाबीर के लिए इस्तेमाल करवाना चाहते हैं, यानी आपके परिंदे बीमार नहीं है लेकिन आप उनको बीमारी से महफूज रखना चाहते हैं, तो फिर आप इसको 2 ग्राम पर लीटर इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी 2 ग्राम 1 लीटर के अंदर ये पाउडर मिक्स कर सकते हैं। तो इसे दोस्तों आपने 3 से 4 दिन लाजमी देना है। 3 से 5 दिन दे लें तो ज्यादा बेहतर है। अगर आपका 4 दिन में परिंदा ठीक हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप फिर 5वें दिन भी लाजमी इस्तेमाल करवाएं। और दूसरी बात ये है कि दोस्तों अगर आपके परिंदे बीमार हैं और आप ज्यादा तादाद में आपने परिंदे रखे हुए हैं, तो आप इसका 20 ग्राम का एक जो पैकेट है वो अपनी 5 किलो खुराक के अंदर अच्छे तरीके से मिक्स करके इन्हें खिला सकते हैं। और अगर आप अपने ज्यादा परिंदों को एहतियाती तौर पर देना चाहते हैं, तो फिर आप 5 किलो खुराक के अंदर सिर्फ 10 ग्राम पाउडर इस्तेमाल करें। और एक नहायत अहम चीज ये है कि दोस्तों जब भी आपने टाइलोफर्सन इस्तेमाल करवाना है तो आपने इसकी एक्सपायरी डेट लाजमी देख लेनी है खरीदते वक्त। जब भी आप इसे खरीदने जाएं तो इसकी एक्सपायरी डेट देख कर खरीदें। और दोस्तों इसको इस्तेमाल करवाने के बाद आपने इसको किसी ठंडी जगह पर रखना है। 25 से 30 डिग्री जो टेम्परेचर है उस पर आप इसे रखें, ताकि ये सही रहे और खराब ना हो। तो दोस्तों एक और बात अहम है कि आपने जब भी टाइलोफर्सन इस्तेमाल करवाना है, तो टाइलोफर्सन इस्तेमाल करने के दौरान आपने अपने परिंदे को कोई दूसरा एंटीबायोटिक नहीं देना। कभी भी आप कोई एंटीबायोटिक परिंदों को इस्तेमाल करवा रहे हो तो उसके दौरान ना ही आपने कोई वैक्सीन इस्तेमाल करनी है, ना ही कोई और एंटीबायोटिक यूज करना है। कोशिश किया करें कि जब भी एंटीबायोटिक यूज करें उसके 3 से 4 दिन तक कोई और मेडिसिन ना दें। तो दोस्तों ये थी एक बहुत ही कीमती वीडियो जिससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। तो अगर आप लोगों ने परिंदे रखे हुए हैं तो आप इस चीज का लाजमी इस्तेमाल करवाएं, क्योंकि आजकल बारिशें वगैरह हो रही हैं और मौसम की तब्दीली में परिंदे बहुत ज्यादा बीमार होते हैं। तो आप लोग अपने पास रखा करें ताकि इससे आपके परिंदे बच सकें। तो इस मौसम में कोशिश करेंगे आपके पास 2 पैकेट लाजमी पड़े हों हर वक्त। तो जब भी ये परिंदे आपके बीमार हों, या अगर बीमार ना भी हों तो कोई बीमारी के चांसेस भी हों, तो आप अपने परिंदों को ये इस्तेमाल करवा रहे होंगे, तो इससे आपके परिंदे बीमार नहीं होंगे और आप नुकसान से बच जाएंगे। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि टाइलोफर्सन अपने पास लाजमी रखा करें। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मजीद आपको ऐसी मुफीद वीडियोस मिलती रहें। मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अपना और अपने परिंदों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए।